This is the seventh part of the function. In this video, we'll discuss about analytical functions and the into function, onto function, even odd functions, and about one-one function, many-one functions. That means we'll discuss about the types of functions. First thing, analytical function. Identical function means two functions f and g. It means I have assumed the two functions, that is fx and gx, are said to be identical if it meets these two given conditions. First condition is domain of f is equal to domain of g. Second, range of f is equal to range of g. That means the function fx and gx are said to be identical if domain of function f and domain of function g is equal and range of function f and range g is equal. Then only we can say the two functions are identical. And in many of the MCQ you will find this kind of a question, that the two functions are identical or not. Let me give you a problem. Fx equal to 2 ln. Ln means log to the base e. Fx is this. Gx is equal to ln x square. Now these two functions are identical or not. First thing, let us check the domain here. Here the domain is mod x greater than 0. That means x can take any value except 0. Domain here is this. Second, the domain here, x square greater than 0. Same thing, x square greater than 0 is always true except 0. That means x belongs to r minus 0. X cannot take 0 value. Here also x cannot take 0 value, but all the values. Now, these are the domains are equal. Now about the range. Here range is 2 ln mod x and ln x square. Range here is minus infinity to infinity, that is r. Both have the range r because ln function range start from minus infinity to plus infinity. Here is minus infinity to infinity. Therefore, we can say these two functions are identical. Fx equal to sine inverse x plus cos inverse x, and gx equal to pi. Value of sine inverse x plus cos inverse is pi by 2. But if I have given you the function fx is sine inverse x plus cos inverse x, and gx is pi by 2, are these two functions equal? दिखने में तो इक्वल लग रहा है, वही हाँ, sin inverse x cos inverse x के लिए पाई बाय 2 होती है. क्या डिफरेंस है? अगर मैं डोमेन की बात करता हूँ f की, डोमेन ऑफ f इज व्हाट? sin inverse x plus cos inverse x. डोमेन यहाँ पे आता है sin inverse cos inverse x का. जो डोमेन होगा वो होगा माइनस वन से वन, क्योंकि ये इनवर्स फंक्शन है, राइट. और जो डोमेन g का होगा वो क्या होगा? रियल नंबर या कोई भी x वैल्यू ले लूँ, पाई बाय 2 है इसी. Gx equal to pi by 2 for any value of x. The value here is pi by 2. Here the domain is minus 1 to 1. So domain is not equal. So we don't need to check about the range. Therefore, this is are not identical function. और थोड़ा सा सोचे हम इस चीज को. साइन एक्स प्लस कॉस इनवर्स एक्स की वैल्यू पाई बाय टू होती है, चाहे एक्स की वैल्यू माइनस वन से वन कोई भी हम डालेंगे तो. लेकिन पाई बाय टू वैल्यू है, इसका मतलब ये नहीं है कि ना वो वैल्यू साइन इनवर्स एक्स कॉस इनवर्स आएगी. वो तब आएगी जब वैल्यू माइनस वन से वन पॉसिबल हो. अगर मैं अगर एक्स की वैल्यू फाइव रख देता हूँ तो साइन इनवर्स फाइव प्लस कॉस इनवर्स फाइव पॉसिबल ही नहीं है. लेकिन एक्स वैल्यू फाइव रखता हूँ, फर्क नहीं पड़ेगा, यहाँ कोई एक्स का फंक्शन ही नहीं है, पाई बाय टू वैल्यू रहेगी. लेकिन डोमेन सेम नहीं है, देयरफॉर दे आर नॉट द आइडेंटिकल फंक्शन. एफ एक्स इक्वल टू एल एन एक्स एंड जी एक्स इक्वल टू वन अपॉन लॉग to the base x e. Here ln means base is e, here the base is x. दिखने में दोनों वही फंक्शन सेम है, बेस चेंज थ्योरम लगा दिए, पर क्या आइडेंटिकल है ये फंक्शन? अगर हम डोमेन की बात करते हैं, यहाँ डोमेन क्या है? x greater than 0. और यहाँ इस डोमेन की बात करें तो x greater than 0 एंड x is not equal to 1, बेस 1 नहीं हो सकता. तो यहाँ डोमेन में फर्क आ गया, डोमेन इज नॉट सेम, देयरफॉर दे आर नॉट आइडेंटिकल. एक और देख लेते हैं, साइन इनवर्स एक्स प्लस कॉस इनवर्स एक्स, और ये एफ एक्स हो गया. एक जी एक्स देख लेते हैं,
इज टेन इनवर्स एक्स प्लस कॉस इनवर्स एक्स। हालांकि दोनों की वैल्यू क्या होती है, पाई बाई टू होती है। क्या ये फंक्शन आइडेंटिकल है, डोमेन चेक कर लेते हैं। इसका जो डोमेन आता है वो क्या आता है, माइनस वन टू वन, और इसका डोमेन क्या आता है, आर। किसी वैल्यू के लिए टेन एक्स कॉट एक्स फाइन होता है। देयरफॉर दिस टू फंक्शन आर नॉट आइडेंटिकल। अब समझ लेते हैं वन वन फंक्शन और वन टू फंक्शन को। ये भी कई बार आ जाता है कि फंक्शन वन वन है या मैनी वन है। वन वन फंक्शन की बात करें, वन वन इफ डिफरेंट एलिमेंट्स हैव डिफरेंट इमेजेस देन द फंक्शन इज कॉल्ड द वन वन फंक्शन। यानी कि जो सेट ए में जो वैल्यूज हैं वो सिर्फ और सिर्फ एक ही उसकी इमेज हो बी के अंदर, यानी कि हर एक एलिमेंट की एक अपनी खुद की इमेज हो, कोई दो एलिमेंट की एक सेम इमेज ना हो, तो हम उसको क्या बोलेंगे, वन वन फंक्शन। मैनी वन फंक्शन ऑन रिवर्स, एक किसी एक भी एलिमेंट की, किसी भी एक भी एलिमेंट की दो इमेज हमें मिल जाती है तो क्या होता है, तो वो मैनी वन फंक्शन होता है। दोबारा रिपीट करता हूँ अबाउट मैनी वन फंक्शन, यानी कि दो एलिमेंट्स की एक ही इमेज आती है तो हम क्या बोलते हैं उसको, मैनी वन फंक्शन बोलते हैं। यानी कि मेरा फंक्शन अगर इन दोनों एलिमेंट्स की एक ही इमेज आती है तो हम क्या बोलेंगे इसको, मैनी वन फंक्शन। यानी कि दो एलिमेंट्स की एक इमेज पॉसिबल, कम से कम दो एलिमेंट्स की एक इमेज पॉसिबल होती है तो हम बोलते हैं मैनी वन फंक्शन। अब इसको पता कैसे चलेगा कि मैनी वन फंक्शन है या नहीं है, मेथड्स। फर्स्ट बाय यूज ऑफ ग्राफ। हम क्या करेंगे, हम एक लाइन बनाएंगे पैरेलल टू एक्सिस, वी ड्रॉ अ लाइन पैरेलल टू एक्सिस। इफ इट कट द ग्राफ एट मोर देन वन पॉइंट देन इट इज अ मैनी वन फंक्शन। If it cut graph more than one point, then it is a minimum function. मतलब कहने बात यह है कि इमेज दो एलिमेंट की इमेज आ जाए तभी ये मिनिमम फंक्शन जाता है। यानी कि दो एक्स डिफरेंट डिफरेंट एक्स की वैल्यू पे एक वाई ए ही वाई की वैल्यू है, यानी कि एक्स स्क्वायर इक्वल टू वन, यानी एक्स की वैल्यू वन प्लस वन माइनस वन। तो इस तरह से हम ग्राफ अगर बना लेंगे, तो ग्राफ अगर एक्सिस की पैरेलल बनाएंगे हमें एक लाइन और वो दो पॉइंट पे कट कर देता है तो वो फंक्शन क्या होगा, मिनिमम फंक्शन होता है। और एक ही जगह कट करेगा तो वो ग्राफ है। सेकंड मेथड चेक करने का, अगर हम बाय चांस ग्राफ नहीं बना पाते हैं या प्रॉपर ग्राफ नहीं बन रहा हमसे, हम क्या करेंगे कि डी वाई बाई डी एक्स चेक करेंगे। अगर डी वाई बाई डी एक्स, इफ डी वाई बाई डी एक्स हमेशा पॉजिटिव हो या हमेशा नेगेटिव हो, मतलब डी वाई बाई डी एक्स का साइन चेंज नहीं हो रहा, अगर डी वाई बाई डी एक्स निकाला हमेशा के लिए पॉजिटिव आ जाए हमेशा के नेगेटिव आ जाए, तो हम बोलते हैं फंक्शन क्या है, वन वन फंक्शन है। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि अगर फंक्शन डी वाई बाई डी एक्स हमें जब भी कैलकुलेट करते हैं तो वो बताता है कि वो किस तरह से फंक्शन उसका चेंज हो रहा है। अगर हमेशा पॉजिटिव रहेगा यानी कि वो फंक्शन हमेशा बढ़ता चला जा रहा है फंक्शन, और अगर नेगेटिव रहेगा तो मतलब फंक्शन या तो बढ़ता रहेगा या घटता रहेगा, दोनों में से एक बात होगी। अगर फंक्शन अपना वैल्यू चेंज नहीं कर रहा है, यानी अपना वो कर्व चेंज नहीं कर रहा है, तो दो जगह ऑब्वियसली एक्सिस को काट नहीं पाएगा। समझ में आ रहा है, अगर फंक्शन अपनी पॉलीटोनिसिटी, अपना फंक्शन अगर मैक्सिमा और मिनिमम देता है, पॉइंट चेंज करता है, तो ही तो उसकी ग्राफ जो है दो जगह कट कर पाएगा उसको। अगर हमेशा ये ग्राफ बढ़ता ही रहेगा, ऑलवेज इंक्रीजिंग और ऑलवेज डिक्रीजिंग रहेगा, तो वो फंक्शन अमान्य हो जाता है। तीसरी बात, अगर किसी वैल्यू के लिए एफ एक्स वन इक्वल टू एफ एक्स टू, उसका सॉल्यूशन एक्स वन इक्वल टू एक्स टू ही आता है, यानी कि एफ एक्स वन इक्वल टू एफ एक्स टू हम निकाल लेते हैं दोनों वैल्यू अलग, अगर ये सिर्फ एक्स वन इक्वल टू एक्स टू ही इसका सॉल्यूशन है तो ही फंक्शन वन वन हो जाता है। ठीक है, तो अब इसे कुछ एग्जांपल कर लेते हैं। फर्स्ट एफ एक्स इक्वल टू एक्स प्लस साइन एक्स, क्या ये फंक्शन वन वन है या नहीं है। अगर ये फंक्शन वन वन है या नहीं है तो हम क्या करेंगे, वही हमारा ग्राफिकल तरीका है, या डी वाई बाई डी एक्स निकाल लेते हैं। अगर फंक्शन ग्राफ बनाने की कोशिश करें इसका, अगर हम ग्राफ बनाते हैं तो इसे ग्राफ कुछ ऐसा सा आएगा। मैं बिल्कुल स्केल पे नहीं बनाया मैंने ग्राफ की, तो ग्राफ कुछ कुछ ऐसा सा आएगा, एक्स प्लस साइन एक्स। अगर मैं इस ग्राफ पैरेलल एक्सिस बनाता हूँ कोई लाइन, तो ये कहीं भी इसको कट नहीं करेगा। दोबारा बना देता हूँ ग्राफ, अगर मैं कोई भी लाइन पैरेलल एक्सिस बनाता हूँ तो ये ग्राफ को सिर्फ एक ही जगह पॉइंट पे कट करेगा, तब मैं इसे कह सकता हूँ दिस इज द वन वन फंक्शन, ग्राफ को दो जगह पे कट नहीं करेगा। है ना, अगर थोड़ा डाउट आता है कि ये जो कर्व है कहीं से नीचे चला जाए और कट करे दो बार पॉइंट, तो हम डी वाई बाई डी एक्स निकाल के चेक कर सकते हैं। अगर डी वाई बाई डी एक्स निकालते हैं हम, तो एफ एक्स का एफ डैश एक्स क्या बन जाएगा, एक्स वन साइन एक्स प्लस कॉस एक्स। यानी कि कॉस एक्स क्या है, डिक्रीजिंग फंक्शन है, वन एक कॉन्स्टेंट है,
कॉस एक्स हमेशा डिक्रीजिंग फंक्शन रहेगा, तो इसका मतलब ये जो ग्राफ है, ये जो वैल्यू है, ये क्या आएगी हमेशा वैल्यू, 1 + cos x, cos x की मिनिमम वैल्यू क्या होती है, -1, मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, 1, यानी कि जो एफ डैश एक्स है क्या वैल्यू आई इसकी, मिनिमम वैल्यू 0, मैक्सिमम वैल्यू क्या आई 2, यानी कि हमेशा ये पॉजिटिव आ रहा है, एफ डैश एक्स क्या आ रहा है ऑलवेज ग्रेटर देन 0, देयरफॉर इट्स अ वन वन फंक्शन। ये सेकंड मेथड से हमने देख लिया, राइट। एक क्वेश्चन और करके देख लेते हैं, एक प्रॉब्लम देख लेते हैं, fx इक्वल टू x³ - 2x² + 2x - 1। अगर इस प्रॉब्लम को देखें तो ये क्यूबिक फंक्शन है, हो सकता है कि इसके तीन रूट्स हो, तो तीन रूट्स होंगे तो ये फंक्शन वन वन नहीं रहेगा, लेकिन डायरेक्ट कमेंट करने से पहले हम उसको चेक कर लें, ग्राफ अगर नहीं बना पा रहे हैं तो हम एफ डैश एक्स निकाल लेते हैं पहले। जैसे हमने एफ डैश एक्स निकाला, दी वैल्यू आई 3x² - 4x + 2, ये मेरा एफ डैश एक्स आ चुका है। एफ डैश हम देखते हैं कि ए जो है इसका ए क्वाड्रेटिक है, इसका ए ग्रेटर देन 0 है, डी की वैल्यू देख लें 4 × 16 - 24, डी हमारा क्या आ गया लेस देन 0 है। अगर किसी क्वाड्रेटिक फंक्शन का ए ग्रेटर देन 0 और डी लेस देन 0, इसका मतलब ये फंक्शन क्या ऑलवेज ग्रेटर देन 0, यानी कि हमारे पास एफ डैश एक्स की वैल्यू क्या आ गई ऑलवेज ग्रेटर देन 0, 0 से बड़ी आ गई, इसका मतलब जो एफ एक्स हमारा ये वन वन फंक्शन। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो फंक्शन है एफ एक्स x³ - 6² + 2x - 1, इसका एफ डैश एक्स हमारा क्या है, क्या है ऑलवेज पॉजिटिव है, यानी कि 0 नहीं आ रहा है, इसका यही मैक्सिमम मिनिमम पॉसिबिलिटी नहीं है। इसका मतलब इस ग्राफ के इस इक्वेशन का हम एक और चीज यहाँ कैलकुलेट करके दे सकते हैं कि इसके जो रूट होगा वो 1 ही होगा, ओनली 1 रूट, क्योंकि तीन रूट मैक्सिमम पॉसिबल है, दो रूट हमारे से क्या हो जाएंगे इमेजिनरी हो जाएंगे, लेकिन एक रूट तो होगा ही, क्योंकि पावर की हमारी ऑड है, ऑड डिग्री पॉलीनोमियली कम से कम एक रूट तो पॉसिबल पॉसिबल होता ही है। तो इसका कुछ ग्राफ इस तरह से रहेगा, -∞ से स्टार्ट होगा, प्लस इन्फिनिटी पे जाएगा, थोड़ा सा कर्व घूमता हुआ यहाँ पे ऐसे निकल जाएगा। तो हमारा ये जो ग्राफ, सॉरी, ये 0 से पास नहीं होगा, किसी एक वैल्यू से पास होता हुआ निकल जाएगा, वो पॉली पॉजिटिव हो सकती है, नेगेटिव हो सकती है, हमें नहीं पता है वो कौन सी। हमें जो हमारा काम था, हमें देखना था कि वन वन फंक्शन है या नहीं कि वन वन फंक्शन है। अब बात करते हैं ऑन टू फंक्शन की, ऑन टू फंक्शन, इन टू फंक्शन। ऑन टू फंक्शन को एक नाम और दिया गया, उसको बोलते हैं हम सब्जेक्टिव फंक्शन। ये क्लासिफिकेशन किया गया है, अगर हमारे पास जो हमारी रेंज है वो हमारे अगर को डोमेन के बराबर है, यानी जो को डोमेन हमें दे रखा है, अगर रेंज और को डोमेन इक्वल है, तो हमारा फंक्शन होता है ऑन टू, और यू कैन से सब्जेक्टिव फंक्शन। अगर हमारा इक्वल नहीं है, देन इट्स कॉल्ड द इनटू फंक्शन। अगर रेंज नॉट इक्वल टू को डोमेन, एंड इट्स अ इनटू फंक्शन। इसके ऊपर भी क्वेश्चन करके देख लेते हैं, एफ एक्स इक्वल टू x² + ln x, ये हमारा फंक्शन एफ एक्स है। अगर इसका डोमेन हम निकालते हैं x² + ln x, पहले क्या करना पड़ेगा हमें, हमें देखना है कि रेंज को डोमेन के बराबर है या नहीं। पहले हम देख लें कि डोमेन क्या है, उसी वैल्यू पे ही फंक्शन डिफाइन है, तो ही हम उसकी रेंज चेक कर पाएंगे। रेंज हमेशा एक्स स्केल के लिए चेक नहीं की जाती, एक्स रेंज जब चेक की जाती है इसके लिए फंक्शन डिफाइन हो। पहले हमें देखना पड़ेगा फंक्शन किसके लिए डिफाइन है, फंक्शन की डिफाइन देखने के लिए हमें पहले क्या निकालना होता है, डोमेन निकालना होता है। तो हम डोमेन देख लें, डोमेन ऑफ एफ क्या है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, एक्स कोई वैल्यू ले सकता है, एल एन एक्स, एक्स वैल्यू क्या होनी चाहिए, ग्रेटर देन 0 होनी चाहिए। लॉगरिथम फंक्शन में हमें दिखा था डोमेन क्या होता है, ग्रेटर देन 0, देयरफॉर डोमेन यहाँ क्या है, 0 से लेकर इन्फिनिटी, 0 इंक्लूड नहीं होगा, एल एन 0 डिफाइन नहीं होगा। हमारे पास डोमेन आ चुके हैं, यानी कि हमारे पास जो हमें चेक करनी है रेंज और कोडोमेन, वो हम कहाँ चेक करेंगे, एक्स की वैल्यू 0 से लेकर इन्फिनिटी। हमें पता लग गया कि हमें एफ डैश एक्स कहाँ चेक करना है। अब हम एफ डैश एक्स निकालते हैं, हमने एफ डैश एक्स निकाला, एक्स स्क्वायर वैल्यू कही 2x, एल एन एक्स वैल्यू कही 1। अब हम चेक करते हैं कि जो हमारा जो डिफाइन रेंज है, सॉरी डिफाइन वैल्यूज है एफ एक्स के लिए, डोमेन है 0 से इन्फिनिटी, उसमें 2x + 1/x क्या है, 2x / 1/x अगर हम देख चेक करें तो ये क्या है, अगर 0 रखते हैं तो इन्फिनिटी आता है, इन्फिनिटी रखते हैं तो इन्फिनिटी आता है। मिनिमम वैल्यूज की 0 से इन्फिनिटी, यानी कि पॉजिटिव वैल्यूज है, पॉजिटिव वैल्यू के लिए हमेशा पॉजिटिव रहे, यानी कि हमारा जो एफ डैश एक्स क्या है, पॉजिटिव आ गया। एफ डैश एक्स पॉजिटिव आ गया, इसका मतलब हमारा फंक्शन क्या हो गया, ऑलवेज इंक्रीजिंग, ठीक है। एफ डैश पॉजिटिव आ गया, इसका मतलब हमारा फंक्शन क्या, हमेशा के लिए इंक्रीज हो गया। ये चीज तो लग गई, हमेशा इंक्रीज हो गया फंक्शन, इसका मतलब फंक्शन हमारा क्या हो गया, वन वन हो गया इस डोमेन के लिए। एक चीज तो हमें पता लगी कि फंक्शन जो हमारा है वन वन है, क्योंकि एफ डैश हमारा पॉजिटिव आ गया उस डोमेन के अंदर। सेकंड चीज, हम अब हमें चेक करना है कि फंक्शन ऑन टू है या नहीं है, क्वेश्चन हमारा यही, फंक्शन ऑन टू है या इन टू है। वो चेक करने के लिए हमें देखा कि हमने जो मिनिमम डोमेन है एफ 0 है, और मैक्सिमम क्या है एफ इन्फिनिटी है। तो रेंज निकाल के देख लेते हैं, रेंज 0 पे वैल्यू क्या आती है एफ एक्स की, एफ ऑफ 0 से लेकर इंक्रीजिंग फंक्शन है अप टू इन्फिनिटी। ऐसा हमने क्यों लिखा, रेंज एफ 0 से इन्फिनिटी है, ऐसा लिखने का रीजन क्या रहा, क्योंकि हमने एफ डैश एक्स कैलकुलेट किया, हमने एफ डैश एक्स कैलकुलेट करके पता किया कि फंक्शन क्या है हमारा, इस 0 से लेकर इन्फिनिटी फंक्शन क्या हमारा
एफ डी जेस पॉजिटिव है, इसका मतलब फंक्शन हमारा ऑलवेज इंक्रीजिंग है, फंक्शन हमेशा बढ़ता चला जाएगा, तो कम नहीं होगा कहीं पे भी। फंक्शन बढ़ता चला जाएगा तो मिनिमम वैल्यू पे क्या होगा, मिनिमम रेंज होगी, मिनिमम वैल्यू आएगी पाई की, और मैक्सिमम पे मैक्सिमम वैल्यू आएगी, यानी कि जो तुम्हारा डोमेन होगा 0 से रेंज जाएगी, वो 0 से रेंज इंफिनिटी हो जाएगी, सीधा से बात है। यानी कि एफ 0 से एफ इंफिनिटी देखते हैं तो एफ 0 की वैल्यू आती है ये माइनस इन्फिनिटी, और एफ इंफिनिटी इन्फिनिटी, हमारे पास रेंज आ गई, रेंज हमारी रियल नंबर आ गई। देयरफॉर को डोमेन हमारा रियल नंबर होता है, रेंज और को डोमेन यहाँ पे क्या हो गया, इक्वल हो गया, यानी कि रेंज इज इक्वल टू को डोमेन, हेंस द फंक्शन इज ऑन टू। एग्जाम्पल और लेके चेक कर लेते हैं। एक पॉलीनोमियल फंक्शन है एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स एक्स प्लस टेन अपॉन एक्स स्क्वायर माइनस थ्री एक्स प्लस टेन, दोनों फंक्शन आ गए, पॉलीनोमियल फंक्शन है, अलग अलग फंक्शन है, दोनों का अलग अलग चेक कर लेते हैं, फंक्शन ये ऑन टू है या एन टू है, बात इसकी हो रही है, ऑन टू है या नहीं है कमेंट करना है हमें, ऑन टू है या नहीं है चेक कर लेते हैं। ऑन टू फंक्शन के लिए हमें बताया कि रेंज कोडोमेन के बराबर है, सीधी बात है, कोडोमेन यहाँ पे क्या है, गिवन नहीं होता है, तुम कोडोमेन क्या मांगते हैं, रियल नंबर वन। अब यहाँ चेक कर लेते हैं एफ एक्स, ये है इंपॉर्टेंट बात है कि न्यूमरेटर जो है वो क्वाड्रेटिक है, न्यूमरेटर जो है और डिनोमिनेटर दोनों क्वाड्रेटिक है, ठीक है। ऊपर जो क्वाड्रेटिक है इसका क्या है, ए ग्रेटर देन जीरो है, और डी देखें बी स्क्वायर माइनस फोर इज 36 माइनस 40, बी स्क्वायर 36 माइनस 40 दैट इज नेगेटिव है, ठीक है। और डिनोमिनेटर चेक करें ए पॉजिटिव है, डी की वैल्यू क्या है, बी स्क्वायर दैट इज 9 माइनस 40 वो भी नेगेटिव है, यानी कि जो ऊपर वाला टर्म है वो ऑलवेज पॉजिटिव है, जो राइट टर्म क्या ऑलवेज, यानी कि हमारा जो एफ एक्स है, ध्यान रखना हमने यहाँ पे क्वाड्रेटिक फंक्शन था, हमने एफ डी एक्स नहीं निकाला है, इंपॉर्टेंट है, हमेशा एफ डी एक्स निकालना जरूरी नहीं है, अगर हम एफ डी एक्स निकालते हैं फंस जाते हैं, समझा, एफ डी एक्स नहीं निकाला हमने, न्यूमेटर चेक कर लिया, क्वाड्रेटिक था नीचे क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक फंक्शन जब भी आता है हम बहुत इजीली कमेंट कर पाते हैं, ऊपर पॉजिटिव है नीचे पॉजिटिव है, यानी कि जो हमारा एफ एक्स है न्यूमरेटर भी पॉजिटिव है डिनोमिनेटर भी हमेशा ही पॉजिटिव रहेगा, तो क्या रहेगा वो पॉजिटिव ही रहेगा, हमें नहीं पता कि वो जीरो से कहाँ तक वेरी करेगा, बट हाँ कहीं पॉजिटिव होगा, 3 से इन्फिनिटी होगा या 5 से होगा या किसी भी नंबर से लेकर इन्फिनिटी तक ही वैल्यू जारी होगी इसकी या नहीं भी जारी होगी, इतना पता है पॉजिटिव नेगेटिव नहीं हो सकता, जैसे हमें पता लगता है कि नेगेटिव नहीं हो सकता इसका मतलब कोडोमेन रेंज बराबर नहीं हो सकती, कोडोमेन रेंज बराबर नहीं है तो फंक्शन क्या हो गया, सीधे से इंटू हो गया, ज्यादा डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है, टाइम बहुत कम होता है एग्जाम में, हमने ये चार्ट देखे, जैसे जब भी क्वालिटी फंक्शन आए खुश हो जाए करो और तुरंत सॉल्यूशन उसका आ जाता है। एक फंक्शन देख लेते हैं एफ एक्स, क्वालिटी बहुत हो गया, थोड़ा सा क्यूबिक देखते हैं, एक्स क्यूब माइनस सिक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स प्लस वन, और यू कैन से माइनस वन लिखते, चलो अब देख लेते हैं कि फंक्शन ये वन वन है, मैनी वन है, इन टू है या ऑन टू है, हमें कमेंट करना है मैनी वन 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 में और इन टू और टू दोनों चीज चेक करते हैं, वन वन मैनी वन और इन टू और ऑन टू। अब हम एफ एक्स का देखें, एक्स क्यू माइनस सिक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स माइनस वन, एफ अगर देखते हैं हम तो ये डिफाइंड है रियल से रियल, कोई पॉलीनोमियल फंक्शन है इसका हमें डोमेन निकालने की जरूरत नहीं है, डोमेन जो है रियल ही रहता है ना, अगर अगर कोई और फंक्शन होता है डोमेन पहले चेक करेंगे, उसी डोमेन में हम उसी एलिमेंट्स की रेंज चेक करते हैं, पहला प्रॉब्लम हमने वही दिया था, ठीक है। पॉलीनोमियल फंक्शन टेंशन लेने की जरूरत नहीं, रियल होता है और रेंज को डोमेन हमेशा ही रियल मान लिया। इस फंक्शन की रेंज की बात हो रही है, रेंज की बात हो रही है, ये फंक्शन कहाँ से कहाँ तक जाएगा, ये क्यूबिक पॉलीनोमियल है, माइनस इनफिनिटी से लेकर इनफिनिटी तक जाएगा, ठीक है। ये फंक्शन कहाँ से कहाँ जाएगा, ये फंक्शन जाएगा माइनस इनफिनिटी से लेकर इनफिनिटी तक, ये बात सही है। तो रेंज हमारी क्या हो गई आर, कोडोमेन क्या हमारा आर, तो एक बार में देखते हैं बता दिया कि ये जो भाई साहब ये जो है ये इनटू फंक्शन, तो ये पॉलीनोमियल फंक्शन है, क्यूबिक है, माइनस इनफिनिटी से लेकर इनफिनिटी तक ही मूव करेगा, भले इसके रूट्स हो या ना हो, रूट्स कम से कम एक हो गई सी और मैक्सिमम 3 हो सकते हैं, लेकिन जाएगा माइनस इनफिनिटी से लेकर इनफिनिटी तक, हम कमेंट नहीं कर सकते कि ग्राफ कैसा होगा, लेकिन माइनस इनफिनिटी से इनफिनिटी जाएगा, यानी कि रेंज पूरी डिफाइन हो गई, तो ये हमारा फंक्शन इनटू हो गया। अब चेक करते हैं कि वन वन है या मैनी वन है, उसके लिए हमने एफ डी सिक्स निकाल लेते हैं, एफ डी सिक्स निकाला हमने, सिक्स हो गया अपना थ्री एक्स स्क्वायर माइनस ट्वेल्व एक्स प्लस टू, ये हमने निकाल लिया। अब थ्री एक्स स्क्वायर माइनस ट्वेल्व एक्स प्लस टू टू निकाला हमने, क्वालिटी का आ गया, क्वालिटी का आती खुशी मिल जाती है, हम देखते हैं ए ग्रेटर देन जीरो, बी की वैल्यू देखें बी बी स्क्वायर दैट इज ट्वेल्व स्क्वायर माइनस फोर ए सी, यानी कि फोर टू जै एट एट जै ट्वेल्व, डी बी पॉजिटिव आ गया। अब डी पॉजिटिव आ गया है, इसका मतलब जो है इसके ये फंक्शन है हमेशा पॉजिटिव नहीं रहेगा, एफ डी एक्स जो है इसके रूट्स होंगे, किसी भी जगह पे नेगेटिव शो करेगा, किसी जगह पे पॉजिटिव शो करेगा, तो ऑलवेज इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग तो नहीं है ये, और डिक्रीजिंग वाला केस नहीं है,
अगर ये ऑलवेज इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग वाला केस नहीं है तो हमने देख लिया एफ डैश एक्स बिगर देन 0 है, इसका मतलब जो है ये फंक्शन जो है कहीं से किसी का डिक्रीज होगा किसी का इंक्रीज होगा, इसका मतलब जो हमारा ये फंक्शन है ये मिनिमम हो गया, यानी कि ये बात श्योर हो गई कि ये एक्स एक्सिस के पैरेलल हम लाइन ड्रॉ करेंगे वो उसको दो जगह कट करेंगे, ये बात फिक्स हो गई, यानी कि इसका जो ग्राफ आएगा कुछ इस तरह से आएगा, और हो सकता है ग्राफ कुछ ऐसा भी आ जाए, 3 रूट्स पॉसिबल हो जाए, यानी कि कुछ भी हो सकता है ग्राफ। अब ग्राफ को देखना है तो डिटेल में सॉल्व करिए, चेक करिए ग्राफ कैसा आता है, ये बात पक्की मिनिमम आएगा, डी ग्रेटर देन 0 आ गया, एफ डैश एक्स हमेशा इंक्रीजिंग नहीं है, जब हमारा एफ डैश फंक्शन हमेशा इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग नहीं होता है तो फंक्शन मिनिमम हो जाता है, सिंपल सी बात। एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, वाई इक्वल टू 6x^(x) प्लस 6x^-x, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो गया, फंक्शन डिफाइंड है रियल से। अगर मैं x की बात करता हूँ, x ग्रेटर देन 0 की, तो हमारा फंक्शन हो गया y इक्वल टू 6x^(x) प्लस 6x^-x, दैट इज 6x^(2x) प्लस 1। x लेस देन 0 की बात करता हूँ, तो y हो गया 6x^(-x) प्लस 6x^-x, यानी कि 2 × 6x^-x, ठीक है। अब यह आ गया, अब हम देखते हैं रेंज की बात करते हैं, कोडोमेन तो r है, रेंज की चेक कर लें। रेंज हम देखते हैं इसकी, x की मैं कोई वैल्यू रखता हूँ 6x^(2x)+1, इसके अंदर हम वैल्यू कोई भी रखता हूँ रेंज में, तो मेरे एक्स की वैल्यू कोई भी रखूंगा तो 6x^(2x) पॉजिटिव आएगा, यानी 6x^(2x)+1 जो है हमेशा क्या है पॉजिटिव आ गया, क्योंकि 6x^(2x) कुछ भी रखूंगा नेगेटिव तो नहीं आ सकता, ठीक है। माइनस इन्फिनिटी पे जाके इसकी वैल्यू 0 पे अप्रोच करेगी, 6x^(-x) अगेन कभी भी नेगेटिव नहीं आएगा, ये हमेशा पॉजिटिव रहेगा। एक्स की मैं कोई वैल्यू रखूंगा तो पूरा फंक्शन वैल्यू क्या है, यानी कि हमने देख लिया कि एक्स ग्रेटर देन 0 हो या एक्स लेस देन 0, हमारा जो फंक्शन है दोनों फंक्शन हमेशा क्या है पॉजिटिव है, यानी कि जो हमारा हमने f(x) नहीं निकाला है, हमने f(x) की बात कर रहे हैं, f(x) की बात कर रहे हैं, तो ये दोनों फंक्शन क्या पॉजिटिव आ रहे हैं, दोनों पॉजिटिव आ रहे हैं, इसका मतलब जो हमारी जो रेंज है वो कहीं ना कहीं ग्रेटर देन 0 है, रेंज जो है ग्रेटर देन 0 है, और कोडोमेन क्या है हमारा रियल नंबर है, मैच नहीं खा रहा, देखो फंक्शन क्या हो गया इंटू हो गया, एक चीज से बहुत इजीली कंप्लीमेंट हो गई। अब बात आती है 1 1 और many 1 1 1 many 1 के, अगर हम ग्राफ ड्रॉ करना चाहें तो हम ग्राफ ड्रॉ करके देख सकते हैं, 6x^(x) अगर इसका हम ग्राफ ड्रॉ करें, ध्यान से देखना ग्राफ, मैं कोशिश करता हूँ इसी ग्राफ थोड़ा ठीक सा बन जाए। x पे 0 रखते हैं, x पे 0 रखते हैं 6x^(0+1) क्या वैल्यू आती है, 6x^(0 1 होता है, 1+1 2 आती है, और 6x^(2x+1 एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, कुछ कुछ ऐसे से बता हो जाए। और लेस देन 0 के लिए डिफाइंड फंक्शन है 2x^(6x^-x), 0 पे वैल्यू क्या 2 आ गई, सेम वैल्यू हो गई, चलो कट तो नहीं कर रहा। उसके बाद जो डिक्रीजिंग फंक्शन है एक्सपोनेंशियल, कुछ कुछ इसी वैल्यू ऐसे डिक्रीज होगी, मिरर इमेज नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंस रहेगा। अब हमने देखा कि अब हमें चेक करना है कि मेनी वन है या वन वन है, आप बताओ क्या ये मेनी वन है या वन वन, मेनी वन है, बिकॉज अगर लाइन पैरेलल ड्रॉ करता हूँ एक्सिस के तो दो जगह कट कर रहा है इसको, तो अगर यहाँ मैं एफ डैश एक्स निकालता थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो जाता, ग्राफ बना के देख लिया थोड़ा आसान हो गया, एफ डैश एक्स निकाल के देखोगे तब भी आसान है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन का एफ डैश एक्स निकालते हो तो फंक्शन तो वही रहता है, नेगेटिव सम फंक्शन आते ही है, तो ये क्या आ रहेगा हमारा, ये मेनी वन फंक्शन है, ठीक है। तो दिस इज अ मेनी वन फंक्शन एंड इन टू फंक्शन, एफ डैश एक्स निकालने की कोशिश करोगे तो उससे भी आंसर आ जाएगा, एफ डैश एक्स निकाला आपने 6x^(2x)+1, तो वैल्यू क्या 12 × 6x^(2x) और 6 का एलएनएस 6। आप इसका एफ डैश एक्स निकाल के देखना, इसका एफ डैश एक्स निकालेंगे, इस दोनों का एफ डैश एक्स अगर निकालते हैं तो एक्सपोनेंशियल फंक्शन का जो एफ डैश एक्स आएगा वो भी एक्सपोनेंशियल फंक्शन आएगा, अगर एक्सपोनेंशियल फंक्शन आता है इसका एफ डैश एक्स निकालते हैं इसका एक्सपोनेंशियल फंक्शन आएगा जो कि ग्रेटर देन 0 होगा हमेशा, इसका एफ डैश एक्स निकालेंगे तो क्या आएगा नेगेटिव है, क्या आएगा लेस देन 0 आएगा, यानी कि जो फंक्शन है ये क्या है एक्स ग्रेटर देन 0 के बाद इंक्रीजिंग है और एक्स लेस देन 0 के बाद डिक्रीजिंग है, यानी कि फंक्शन इंक्रीज और डिक्रीज दोनों हो रहा है, इसका मतलब फंक्शन ही क्या है मिनिमम फंक्शन, एफ डैश एक्स से निकल जाएगा। जैसे हम यहाँ देख भी रहे हैं एफ डैश एक्स में यहाँ पे इंक्रीजिंग है और एफ डैश लेस देन 0 पे ये डिक्रीजिंग फंक्शन है, तो ये फंक्शन मिनिमम हो गया और इनटू हो गया। होमवर्क के लिए एक प्रॉब्लम दे देते हैं ताकि नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे आगे की प्रॉब्लम्स, ये आप लिख लीजिए प्रॉब्लम सॉल्व करना, और नहीं आता सॉल्यूशन तो नेक्स्ट वीडियो में आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा इसका, एक्स स्क्वायर प्लस ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, दिस इज कॉल्ड द ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, यहाँ पे एफ जो डिफाइन है रियल टू रियल है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम जो पढ़ेंगे इस क्वेश्चन करने के बाद हम पढ़ेंगे कंपोजिट फंक्शन के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट है।
कंपोजिट फंक्शन आप लोगों को आइडिया दे देता हूँ, कुछ फंक्शन आप देखे होंगे आपने, एफ ओ जी एक्स, जी ओ आर एक्स, एफ ओ एक्स, उनके बारे में पढ़ेंगे, थोड़े से अच्छे फंक्शंस होते हैं ये। देखते रहिए नेक्स्ट वीडियो, थैंक यू।